बस ठीक से पकड़िया नहीं छीना छोटा कर भी सकता है। जय माता फिर बोलई हो
नीचे आदमी का तो ले लेता ना, सोया हुआ है। और पैर के नीचे आदमी सोया हुआ है, उसका भी तो ले लो। उधर एक बच्चा लेके जा रहा है। ये इस पैर के नीचे और 4 आदमी है। तो भैंस पर बैठा मिल जाए, ले हटा ली, बॉक्स निकाल के रख। दिक्कत होगा तो बता।
आज ही तो रूट और मस्त है। पुल पे पुल इधर सुरंग था, उधर पुल है। फूल अच्छा उधमपुर के बाद पुलिस माल उतारने का लास्ट गोडाउन है रेलवे। अगर उधमपुर है
उधमपुर में हमला हुआ था। सब जगह सटा हुआ बॉर्डर है ना, थोड़ा कहीं आगे है परमानेंट फोर्स है इसमें। लगा हुआ सब जगह फोर्स है, जितना आदमी नहीं है उससे ज़्यादा
स्टेशन आएगा तो तब जाना नीचे, ऐसे ही कैसे रहो। लेकिन हाथ कलर खराब है, बहुत देर से नहीं रखा।